वेलकम टू कॉन्वर्सेशंस। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर खान, और आज मैं आपसे इंडियन नेवी के बारे में बात कर रहा हूँ, जो अरेबियन सी में और रेड सी के करीब सोमालिया के कोस्ट के ऑफ पिछले 2-3 दिन में काफ़ी ब्रेव तरीके से शिप्स को, खासतौर से ईरानियन फ्लैग शिप्स को रेस्क्यू किया है पायरेट्स से। तो वहाँ पे जो आई डोंट नो व्हाट टू से पायरेट्स को हिंदी में जो समंदरी डाकू कह सकते हैं उनको, सो समंदरी डाकुओं से जहाज़ों को बचाया है, रेस्क्यू किया है। इससे 2 हफ्ते पहले भी इंडिया ने एक शिप को रेस्क्यू किया था, इंडियन नेवी ने, जहां जो सोमाली पायरेट्स ने उसे रोककर लूट लिए थे। तो ये जो पायरेट्स जो ऑपरेट कर रहे हैं, ये 2005 से लेके 2015 तक काफ़ी एक्टिव थे। 2011 में पीक में थे, बड़े बड़े शिप्स को लूट लेते थे। तो इनका जो तरीक़ेकार था वो बेसिकली शिप्स को हाईजैक करना और उसे लूटना, और फिर वो जो शिप्स वो लूटते थे उससे वो बड़े शिप्स भी हाईजैक कर लेते थे। तो दिस इज देयर मॉडस ऑपरेंडी। तो मैं उसके बारे में, और ख़ास तौर से एक शिप जिसे इंडिया ने रेस्क्यू किया, उसके 19 सेलर्स पाकिस्तानी है, उन सबको इंडिया ने रेस्क्यू किया। तो इट इज़ एन इंटरेस्टिंग, मतलब इंडिया पाकिस्तान की जो राइवलरी है उसमें इंडिया को एक यूँ कहिए कि एक पॉजिटिव टॉकिंग पॉइंट मिला है। इट इज़ ऑल्सो अम्यूजिंग कि इंडिया ने पाकिस्तानी सेलर्स को रेस्क्यू किया है। पाकिस्तान की नेवी कहाँ है? सो ये सवाल उठता है। सो इंडिया इज़ प्रोवाइडिंग लीडरशिप इन द रीजन। तो इससे पहले कि मैं आपको कुछ एनालिसिस पेश करूं कि इसका क्या मतलब है, व्हाट डज इट रियली मीन, व्हाट इज़ इंडिया डूइंग एंड व्हाट इज़ इंडिया नॉट डूइंग इस खत्ते में, इससे पहले कि मैं आपसे उसकी तफसीलात डिस्कस करूं, प्लीज़ अगर आपने अभी तक कॉन्वर्सेशंस को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कॉन्वर्सेशंस को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकॉन दबाएं और इसे सबके साथ शेयर करें। तो बेसिकली 2 चीज़ें हुई हैं जब से इसराइल हमास की जंग शुरू है। यमन बेस्ड हुतीज जो शिपिंग लाइंस जा रहे हैं रेड सी से होते हुए स्विस कनाल की तरफ, उसको वो टारगेट और अटैक कर रहे हैं। वहाँ से तकरीबन दुनिया का 10% ट्रेड स्विस कनाल से जाता है, और इनके अटैक्स की वजह से कई शिपिंग लाइंस जो है सब अफ्रीका की तरफ से जा रहे हैं, यानी डायरेक्टली एशिया और अफ्रीका के बीच में से सुइस कैनाल के थ्रू यूरोप को जाने के बजाय अब ये शिप्स पूरा अफ्रीका के केप ऑफ गुड होप से इस तरह से डाइवर्स की जाए ट्रैफिक, जिससे कह रहे हैं कि हर शिप का कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन तकरीबन $1 मिलियन से बढ़ गया है। और इस एक्टिविटीज़ की वजह से हो सकता है कि एक तो एक थोड़ा सा असर ग्लोबल ट्रेड की ट्रैफिक पे हुआ, यानी द ट्रेड हैज़ कम डाउन अ लिटिल। और दूसरी चीज़ ये कॉस्ट बढ़ गई है, जिससे हो सकता है कि ग्लोबल इन्फ्लेशन बढ़ जाए। इसका असर कई इकोनॉमीज पे होगा। यकीनन मिसाल के तौर पे इजिप्ट, जो सुएज़ कैनाल की जो शिप्स जब उसके थ्रू जाते हैं उसको रेवेन्यूज़ मिलती है, फीस मिलती है फॉर यूजिंग द सुएज़ कैनाल, उसके रेवेन्यूज़ बहुत ज़्यादा गिर गए हैं क्योंकि हज़ारों शिप जो जाते थे अब वो नहीं जा रहे। सो इट इज़ गोइंग टू इफेक्ट इजिप्ट की इकोनॉमी, बट इट ऑल्सो इफेक्ट इजिप्ट फॉरेन करेंसी। तो जिस तरह पाकिस्तान को प्रॉब्लम हुए हैं डेट सर्विसिंग के लिए, क्योंकि उनके पास डॉलर नहीं थे, शायद हो सकता है इस तरह का प्रॉब्लम आप 2024 में इजिप्ट के साथ देखेंगे, जिसकी इकोनॉमी वैसे ही कमज़ोर है और सुएज़ कनाल एक मेजर सोर्स है उसकी इनकम के लिए, नेशनल इनकम के लिए। अब इट इज़ गोइंग टू पोटेंशियली लूज दैट। दूसरी चीज़ ये है कि महंगाई बढ़ने वाली है और इसका असर ना सिर्फ यूरोप में होगा, वेस्ट में होगा, बल्कि ग्लोबल साउथ के मुल्कों में भी इन्फ्लेशन का डर है बढ़ने की वजह से इसके लिए। तो यूनाइटेड स्टेट्स ने, अमेरिका ने एक टास्क फोर्स बनाया जिसमें कई मुल्क शामिल हुए टू काउंटर द हुतीज जो शिपिंग लाइंस को टारगेट कर रहे हैं। वो ना सिर्फ टारगेट कर रहे हैं बल्कि अमेरिकन शिप्स को भी टारगेट कर रहे हैं,
कहते तो वो हैं कि वो शिप्स जो इसराइल के थ्रू जा रहे हैं, इसराइल को जा रहे हैं, ट्रेड कर रहे हैं, उससे वो टारगेट कर रहे हैं, बट बेसिकली दे आर टारगेटिंग एनी एंड एवरी शिप दैट गोज देयर। उन्होंने इंडियन फ्लैग शिप्स को भी टारगेट किया है। और और इट इज़ एन अंडरस्टैंडिंग के हुतीज एक ईरानियन बैक्ड मिलिशिया ग्रुप है जो यमन में वेल एस्टैब्लिश्ड है, कई टेरिटरीज को वो अब कंट्रोल करता है यमन में। और जो यमन में सिविल वॉर हुई और सऊदी अरेबिया और ईरान की जो प्रॉक्सी वॉर थी वो यमन में हुई, और उसके थ्रू हुतीज को बहुत स्ट्रॉन्ग कर दिया है। ये ईरान ने, उनके पास ड्रोन्स हैं, उनके पास मिसाइल्स हैं, वो आरपीजी से फायर करते हैं, एयर से अटैक करते हैं, ज़मीन से अटैक से मिसाइल्स और ड्रोन्स भी जाते हैं, और फिर पानी से भी वो आकर अटैक कर रहे हैं शिप्स पर। तो उनके ऊपर बरतानिया और अमेरिका ने एक्चुअली टारगेट किया है, उनको अटैक किया है इन रिस्पॉन्स। और जो टास्क फोर्स अमेरिका ने बनाया था, उसने इंडिया को इनवाइट किया था, बट इंडिया डिड नॉट पार्टिसिपेट। वो बड़ी सरप्राइज चीज़ थी कि इंडिया ने अमेरिकन टास्क फोर्स टू कीप दिस शिपिंग लाइंस फ्री, उसमें पार्टिसिपेट नहीं किया। सो इट वाज एन इंटरेस्टिंग डिसीजन, क्योंकि इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी में ये हिस्सा भी आता है टू कीप दिस पार्ट फ्री, इट्स नॉट जस्ट ऑन द ईस्टर्न साइड। तो इंडिया का उसमें हिस्सा ना लेना थोड़ा बहुत अमेरिका को नाराज़ ज़रूर किया, बट दे अंडरस्टैंड कि इंडिया के काफ़ी करीब ताल्लुकात है ईरान के, एंड दिस टास्क फोर्स में डायरेक्टली कन्फ्रंट ईरान। अभी जॉर्डन में एक अमेरिकन बेस पे जो हमला हुआ और 3 अमेरिकी सोल्जर मारे गए और कई इंजर्ड हुए हैं, उससे काफ़ी प्रेशर पड़ रहा है जो बाइडन के वो डायरेक्टली ईरान पे अटैक करें, और अगर ये टास्क फोर्स को यूज़ करते हैं so then India would have been part of that task force. So I think it was a smart decision India का not to participate in that task force, क्योंकि अमेरिकन लेड टास्क फोर्स है, और if that task force के बैनर के अंडर if अमेरिका कोई ऑपरेशंस करता है तो एक किस्म से इट वुड हैव क्रिएटेड अ प्रॉब्लम। सो आई थिंक इट वाज अ दूरअंदेशी की बात कह सकते हैं कि दैट इंडिया डिड नॉट पार्टिसिपेट, एंड दैट वाज अ गुड डिसीजन। लेकिन इससे सवाल उठने लगे कि इफ इंडिया वांट्स टू बी ए ग्लोबल पावर, ये जो ग्लोबल मसाइल है इसमें इंडिया का हिस्सा क्यों नहीं है, व्हाई इज इंडिया नॉट पार्टिसिपेटिंग इन इट? इट सेज इट वांट्स टू बी ए ग्लोबल लीडर, ये एक चांस है लीडरशिप का, आप लीडरशिप क्यों नहीं परफॉर्म कर रहे हैं? सो इंडिया ऑन द अदर हैंड, जो दूसरा चैलेंज वहां से इमर्ज हुआ है विच इज पायरेसी, जो सोमालिया से आ रहा है, नॉट फ्रॉम यमन बट सोमालिया से। तो इस खित्ते में जो शिपिंग लाइंस वगैरह हैं दे आर नाउ अंडर टारगेट, क्योंकि जो वेस्टर्न शिप्स हैं, अमेरिकन शिप्स वगैरह, जो पहले पायरेट्स पे काफ़ी दबाव डालते थे और उनको टारगेट करते थे और पुलिस करते थे उस रीजन में, नाउ दे आर ऑल डिस्ट्रैक्टेड। वो अब यमनी हुतीस के जो थ्रेट है और उसके जो हमले हैं उसको वो बेसिकली ब्लॉक करने में लगे हुए हैं, ड्रोन्स को शूट डाउन करने में। तो सारा सिक्योरिटी सेटअप उस रीजन का जो आर्किटेक्चर है सिक्योरिटी का, शिपिंग का, टू कीप द अरेबियन सी, रेड सी, सुएज कनाल वगैरह सेफ, दैट इज फोकस्ड ऑन हुतीज। और ये सोमाली पायरेट सडनली उनकी एक्टिविटीज बढ़ गई हैं, वो शिप्स को हाईजैक कर रहे हैं और लूटने लगे हैं। और पिछले 3-4 दिन में जो शिप्स इंडिया ने रेस्क्यू की हैं, एक तो इन पार्टनरशिप विद श्रीलंका एंड सेशेल्स, वो एक श्रीलंका की शिप को बचाए हैं, बट 2 जो शिप्स थे जिसे इंडियन नेवी ने खुद अकेले हाईजैकिंग से बचाए हैं, या हाईजैक होने के बाद रेस्क्यू की है फ्रॉम द पायरेट्स, सोमाली पायरेट्स से, वो दोनों ईरानियन फ्लैग शिप्स थी। तो जो इस तरह से दुनिया को ईरानियन बैक्ड हुती से प्रॉब्लम हो रहा है, ईरानियन शिप्स को जो शिपिंग फिशिंग ट्रॉलर्स वगैरह हैं उनको सोमाली पायरेट्स से प्रॉब्लम हो रही है। सो द इंडियन नेवी इज प्रोटेक्टिंग। अब देखें, अब ईरानियन एसेट्स, श्रीलंकन एसेट्स, पाकिस्तानी एसेट्स, पाकिस्तानी 19 उनके सेलर्स, एक शिपे थे जो हाईजैक हुआ ईरानी शिप, उस पे देवे द क्रू, उनको इंडिया ने रेस्क्यू किया है। सो इंडिया इज प्रोवाइडिंग लीडरशिप ऑन द सीज नाउ। तो दैट इज, मतलब इंडिया का जो दावा है कि हम एक ग्लोबल पावर है, वो नजर आ रहा है आपको
या इस एक्टिविटीज में इंडिया इज गेटिंग क्रेडिट, इंडियन नेवी इज गेटिंग क्रेडिट, और ये जो इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी में जो इंडिया पार्टिसिपेट कर रहा है मालाबार में, दूसरी जगहों में, अब recognition बढ़ रहा है कि इंडिया हैज ए सीरियस नेवी विच इज केपेबल ऑफ परफॉर्मिंग टास्क्स जो सिर्फ इंडिया के कोस्ट गार्ड को प्रोटेक्ट करने के लिए नहीं है, बल्कि आगे बढ़ के इंटरनेशनल कम्युनिटी की जो एसेट्स हैं, जो ट्रेडिंग शिप्स वगैरह हैं, उनको भी इंडिया कैन प्रोवाइड. इंडिया कैन पुलिस the oceans away from its coast. So this is a good achievement. और I want to see कि पाकिस्तान के लीडर्स किस तरह से जवाब देते हैं. डॉन में मैंने देखा एक आर्टिकल छपा था इसको लेकर, लेकिन वो आर्टिकल इज मोर अबाउट पायरेसी देन इंडियन नेवी. तो उन्होंने टाइटल में तो जरूर दिया कि इंडियन नेवी रेस्क्यूज 19 पाकिस्तानी सेलर्स, लेकिन आर्टिकल में ना तो इंडियन नेवी की कुछ तारीफ की, ना उसके ऑपरेशंस की डिटेल्स लिए, कौन सी शिप थी ये भी नहीं कहा. बट दे वर टॉकिंग जनरली के पायरेसी सोमाली कोस्ट गार्ड. मुझे लगता है कि पुराना आर्टिकल को उन्होंने रिसाइकिल किया है, रीपर्पस किया है फॉर दिस रिपोर्ट. हो सकता है कि इन द नेक्स्ट कल या परसों दे विल प्रोवाइड बेटर रिपोर्ट. एक इंटरेस्टिंग चीज जो सोशल मीडिया पे चल रही है कि जो फोटो आप देख रहे हैं, इस फोटो में जो सोमाली पायरेट्स हैं, जैसे इंडियन नेवी के सोल्जर, इंडियन नेवी के जो पर्सनल हैं, उनको बेसिकली अरेस्ट किया हुआ है और उनको हैंडकफ करके पेश किए हैं इस फोटो के लिए. उसमें से एक बंदा आरसीबी की टी शर्ट पहना हुआ है, आईपीएल की क्रिकेट टीम का. सो या तो उसके पास पता नहीं कहीं दूसरी शिप से उसने वो लूटा है, या ही इज ए क्रिकेट फैन. इट्स एन इंटरेस्टिंग थिंग. उसके कई मीम्स बन के सोशल मीडिया पे फैल रहे हैं. सो इट वाज एन इंटरेस्टिंग सोशल मीडिया मोमेंट कह सकते हैं. बट दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग स्ट्रेटेजिक डेवलपमेंट कि इंडियन नेवी का होपफुली इंडिया की जो प्लानिंग है, इससे पहले एक दो एडमिरल्स के आर्टिकल्स आए थे कि चाइना का जो चैलेंज है हम उसको सिर्फ बॉर्डर के तौर पे देखते हैं, हिमालयस में देखते हैं, मतलब लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश. बट चाइना इज ऑल्सो नाउ द बिगेस्ट नेवी इन द वर्ल्ड, और चाइना का चैलेंज इज ऑल्सो सी बोर्न. तो जो मैरीटाइम सिक्योरिटी है उसमें इंडिया शुड इन्वेस्ट मोर इन द नेवी. अब देख रहे हैं इंडिया की नेवी की जो बेनिफिट्स हैं, एडवांटेजेस हैं, तो उसके बेसिस पे होपफुली देयर विल बी बिगर बजट फॉर द नेवी. नए शिप्स, नए सबमरीन्स, नए कैपेबिलिटीज बढ़ेंगे इंडियन नेवी का. तो आई होप कि आपको कुछ इंटरेस्टिंग टिडबिट्स मिले हैं इस शॉर्ट डिस्कशन में. और प्लीज़ अगर कन्वर्सेशंस को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ करें, इस वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करें, एंड देन वी विल कंटिन्यू टॉकिंग. एज यू ऑल नो, मैं ट्रैवल कर रहा हूँ. आई एम करेंटली इन इंडिया. 22 साल के बाद कई शहरों में आया हूँ. सो आई एम गेटिंग टू नो पीपल. कई मेरे इंटरेस्टिंग डिस्कशंस चल रहे हैं थिंक टैंक से, यूनिवर्सिटी से, प्रोफेसर से, former military personnel, ambassadors, generals. So I'm learning a lot about India की strategic thinking के बारे में भी I've been learning a lot. So आप लोग ही beneficiaries रहेंगे of this learning, and because I will be bringing this learning मेरी गुफ्तगू में, मेरे डिस्कशंस में, मेरे कन्वर्सेशंस में. सो अंटिल नेक्स्ट टाइम, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ. मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर खान.